और वहीं खांसी की सिरप डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड ने एक बच्चे की जिंदगी छीन ली है। सिरप पीने से एक बच्चे की फिर से मौत हो गई है और इस बार भरतपुर और सीकर की जगह घटना चूरू में हुई है, जहां चूरू में अनस नाम के एक बच्चे की सिरप पीने से तबीयत बिगड़ी है तो उसे 2 अक्टूबर को राजकीय भर्ती अस्पताल में भर्ती कराया गया। अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में करीब 40 घंटे तक रखने के बाद भी हालात में सुधार नहीं हुआ। जयपुर के जेके लोन अस्पताल रेफर कर दिया गया, लेकिन उसे बचाया नहीं जा सका, उसकी मौत हो गई है। हड़कंप तब मचा जब अस्पताल के रेफर कार्ड में डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड की दवा लिखने की जानकारी मिली है। राजस्थान में 11 बच्चों की मौत हो चुकी है और चिकित्सा विभाग और पूरा चिकित्सक डिपार्टमेंट जब ये दवाई ने कब सिर्फ ने ब्लैक लिस्ट कर दी, इसके बावजूद डॉक्टर भी दवाई ने लिखित में बच्चा देने लाग रहे हैं। सरासर नाइंसाफ़ी है। मेरा तो चिकित्सा विभाग से और सब लोगों से निवेदन है और सरकार से भी एक निवेदन है कि दवाई ने जल्द से जल्द बंद करो जावे और जो बच्चा एक महीने ख़त्म हुए हैं, जो एक्सपायर हुए हैं, उन बच्चे के परिवार के परिजनों ने न्याय मिले। मैं एकदम राजी खुश कर दिन में कोई बुखार बाउक में कोनी हुई गोर खेल कहीं पढ़ के भी आयो और रात में 12 बजे तक आराम से खेल लो। ए कोई जरा सी खांसी आए बात सी बड़ी बात नहीं, बस बी के बाद में मानो बेरकोनी के कद वो आयो बेहोशी में गए, बेहोशी में 28 के मैं लेके गया। 4 बजे मैं उठ्यो, मैं कौन देखी मैं लाइट कौन जलाई दूध दिया करूँ चाय बनाने भी बाहर उठ के आयो, जब फोन आयो जो कपड़ा पहन लिया कर लिया बंदे क्यों नहीं लाइट चार्ज के तो भी की आँख सीधी बड़ी बने एकदम मैं माटी लेके गया था हॉस्पिटल में मैं 5 बजे भर्ती करो माने यही तसली दी कि बोले हो जीसी